નમસ્કાર દોસ્તો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પર મિત્રો આજે આપણે ધોરણ આઠની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી છે તે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી અંદર જે ભાગ ચાર આપણને આપેલો છે એટલે કે જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથીનો ભાગ ચાર આવ્યો છે તે ભાગ ચારની અંદર જે હિન્દી વિષય છે તે હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર નવ મમતા નું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોવાના છીએ મિત્રો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે ધોરણ આઠની આ જે નવી સ્વાધ્યન પુથી છે તે નવી સ્વાધ્યન પુથીની અંદર આપવામાં આવેલા દરેક વિષયના દરેક પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ જે છે તે આપણી ચેનલ ઉપર મુકાઈ ચૂક્યા છે આ વિડીયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે ચાલો તો આપણે શરૂ કરીએ પાઠ નંબર નવ મમતાનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન એમાં પ્રશ્ન નંબર એક અ निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए पहला सवाल चूडामणि कैसे मारा गया तो जवाब अवश्य जब डोलियों में महिलाओं के रूप में बैठकर शेर शाह के सैनिक रोहतास दुर्ग में प्रवेश करते हैं तब चुड़ामणि द्वारा विरोध करने पर उसका वध कर दिया जाता है बीजो सवाल ममता से आश्रय मांगने वाला कौन था ममता से आश्रय मांगने वाला हुमायूं था तीजा सवाल ममता की झोपड़ी में कौन आया तो जवाब अवश्य ममता की झोपड़ी में हुमायूं आया था चौथा सवाल हुमायूं ने क्या आदेश दिया तो जवाब अवश्य हुमायूं ने आदेश दिया कि उस स्त्री को मैं कुछ दे न सका उसका घर बनवा देना क्योंकि मैंने विपत्ति में यहाँ विश्राम पाया है पाँचवा सवाल अकबर ने अष्टकोण मंदिर क्यों बनवाया अकबर के पिता हुमायूं ममता की झोपड़ी में रात भर रुके थे तो उनके आदेश अनुसार वहाँ पर अकबर ने अष्टकोण मंदिर बनवाया प्रश्न नंबर एक ब निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए पहला सवाल लौटा दीजिए पिताजी हम लोग ब्राह्मण इतना सोना लेकर क्या करेंगे तो ममता ने चुड़ामणि से कहा बीजो सवाल माता तो फिर मैं मणि से चला हुमायूं ने ममता से कहा है त्यारछी त्रीजू मिर्जा उस स्त्री को मैं कुछ न दे सका उसका घर बनवा देना हुमायूं ने मिर्जा से कहा मैं अपने चिर विश्राम में जाती हूँ आती हूँ तो ममता ने अश्वारोही से ममता अश्वारोही से कहती है त्यार पछी पाँचवू मिर्जा ने जो चित्र बना कर दिया है यह तो इसी जगह का होना चाहिए अश्वारोही अपनी धुन में कहने लगा त्यार छे प्रश्न नंबर एक का शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए पहला सवाल भवन के फाटक के पास का कमरा तो प्रकोष्ठ त्यार छे हरी हरी घास का समूह तो तृण शिकारियों के भय से मृगों के छिपने का वह वन जिसमें पर्याप्त मृग हो तो जवाब आवश्यक मृगदाव त્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર 2 નિમનલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર दीजिए પહેલો સવાલ મમતા કો প্রত্যেক લડનેવાલે સૈનિક સે નફરત ક્યો થી તો જવાબ આવશે વિધર્મી શેર શાકે અતતાઈ સૈનિકોને મમતા કે પિતા કા વધ કિયા થા ઉસી ઘટના કે કારણ મમતા કો প্রত্যেক લડનેવાલે સૈનિક સે નફરત થી બીજો સવાલ કિસ બાદ સે પતા ચલતા હૈ કી મમતા સબ કે સુખ દુખ કી સહભાગીની થી તો ગામ કી દો તીન સ્ત્રીયા વૃદ્ધા ઓર જરજરિત जर्जर जर शरीर वाली ममता की सेवा कर रही थी इससे पता चलता है कि ममता गांव वालों के सुख दुख की सहभागिनी थी त्रिजु शहनशाह हुमायूं के आदेश का किस प्रकार पालन हुआ वह सही था या गलत अपने विचारों में स्पष्ट कीजिए शहनशाह हुमायूं ने मुसीबत में ममता की झोपड़ी में आश्रय लिया था इसलिए उसकी जगह पक्का घर बनवा देने का आदेश दिया था हुमायूं के बाद उसका बेटा अकबर शहनशाह बना उसने उस झोपड़ी की जगह एक अष्टकोणीय मंदिर बनवाया उस गगनचुंबी विशाल मंदिर में एक शिलालेख पर उसके निर्माता शहनशाह अकबर और अपने पिता हुमायूं का नाम अंकित था ममता का कहीं नाम तक नहीं था पिता का स्मारक बनवाकर अकबर ने सारा श्रेय खुद लेना चाहा दया की जिस देवी ममता ने उसके पिता को शरण दी थी उसकी अकबर ने जरा भी परवाह नहीं की यह सरासर गलत है मेरे विचार से इस तरह उसने ममता के प्रति अन्याय किया चौथा सवाल कहानी के अंतिम वाक्य को हटाकर कहानी का अंत अपने अनुसार लिखिए वहाँ एक अष्टकोण मंदिर बना और उस पर शिलालेख लगाया गया यह वह स्थान है जहाँ किसी समय ममता नामक एक दयालु स्त्री की झोपड़ी थी विपत्ति के समय उस महिला ने शहनशाह हुमायूं को एक रात उस झोपड़ी में आश्रय दिया था हुमायूं के पुत्र अकबर ने अपने पिता को आश्रय देने वाली दया की उस देवी ममता की स्मृति में यह मंदिर बनवाया प्रश्न नंबर तरण परिच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर बॉक्स में सही का निशान कीजिए तो अँ जो पेरेग्राफ अपन ने अपे ध्यानपूर्वक वाँचवा है समझवा है और एना पर जोइा प्रश्नों उत्तर पहलो सवाल जीवन का प्रमुख आधार क्या है तो जवाब आश पानी पानी का मुख्य स्रोत है तो जवाब आशे बरसात पानी का उपयोग कहाँ नहीं होता तो जवाब आशे बैलगाड़ी में ચોથું મરુભૂમિકા અર્થ ક્યાં હોતા હૈ તો જવાબ આવશે રેગિસ્તાન પાંચમું પ્રસ્તુત પરિચ્છેદ કા ઉચિત શીર્ષક કોણ સાહે તો જવાબ આવશે જલ હિ જીવન ચાર રૂપરેખા કે આધાર પર કહાની લેખન કીજીએ તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો આપણને કેટલાક મુદ્દાઓ આપેલા છે એ મુદ્દાઓને આધારે આપણે કહાની લખવાની છે તો આ પ્રમાણે લખી શકીએ જુઓ એક બાર દો રાજાઓ કે બીચ યુદ્ધ છીડ ગયા સે એક રાજા પરાજિત હો ગયા જંગલ કી ઓર ભાગ ગયા उसने एक गुफा में शरण ली विजयी राजा ने उसका पीछा करके ए, करने के करने को सैनिक भेजे वह उसे जान से मार डालना चाहता था पराजित राजा बहुत बहादुरी से लड़ा था पर उसकी सेना थोड़ी थी शत्रु की विशाल सेना ने उसकी छोटी सी सेना को हरा दिया मजबूर होकर अपनी जान बचाने के लिए उसे जंगल में भागना पड़ा वह बहुत दुखी हो गया और हिम्मत हार बैठा एक दिन उदास होकर राजा गुफा में लेटा हुआ था तभी उसका ध्यान एक छोटी सी मकड़ी की ओर गया वह गुफा की छत के एक कोने में झाला बुनने का प्रयत्न कर रही थी वह सरपट दीवार पर चढ़ती है बीच में झाले का कोई धागा टूटता और वह जमीन पर आ गिरती बार बार यही होता रहा पर मकड़ी हिम्मत नहीं हारी वह बार बार प्रयास करती रही आखिरकार झाला बुनते बुनते वह छत तक पहुंचने में सफल हो गई उसने पूरा झाला बुनकर तैयार किया तैयार कर दिया राजा ने सोचा यह रेंगने वाली नन्ही सी मकड़ी बार बार असफल होती रही लेकिन इसने प्रयास करना नहीं छोड़ा मैं तो राजा हूँ फिर मैं प्रयास करना क्यों छोड़ दूँ मुझे फिर से प्रयत्न करना चाहिए उसने दुश्मन से एक बार फिर युद्ध करने का निश्चय किया राजा जंगल से बाहर निकलकर अपने अपने विश्वासपात्र सहयोगियों से मिला उसने अपने राज्य के शुरवीरों को एकत्र किया और शक्तिशाली सेना खड़ी की उसने पूरी ताकत से दुश्मन पर चढ़ाई कर दी વીરતાપૂર્વક લડા આખીરકારી વિજય હોય ઉસે રાજ્ય વાપસ મિલ ગયા રાજા ઉસ મકડી કો જિંદગીભર નહીં ભૂલ શકા જીસને ઉસે સદા પ્રયાસ કરતા રહેને કા સબક સીખાયા સીખ અસફલતાઓમને વાળો કો એક દિન સફળતા અવશ્ય મિલતી હૈ ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર પાંચ ચિત્ર કે આધાર પર કહાની લીખીએ તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે આપણને છ ચિત્રો આપવામાં આવેલા છે તો આ ચિત્ર જે છે એના ઉપરથી આપણે સરસ મજાની કહાની લખવાની છે જુઓ एक बार की बात है गर्मियों के दिन थे तभी एक बुढ़ी अम्मा एक गांव से दूसरे गांव जा रही थी रास्ते में बहुत धूप होने की वजह से उसे काफ़ी प्यास लगी वह बुढ़ी अम्मा एक पेड़ के नीचे छाँव में बैठ गई और पानी के लिए सबको पूछने लगी तभी वहाँ से कई लोग गुजरे लेकिन किसी ने उस बूढ़ी अम्मा की ओर नहीं देखा और अपने अपने रास्ते पर चले चल दिए काफ़ी देर तक इंतजार करने के बाद वहाँ पर एक छोटा सा बच्चा आया उसने देखा कि वह बुढ़ी अम्मा पानी के लिए तड़प रही है और सबसे मदद मांग रही है लेकिन कोई मदद नहीं कर रहा है तो उस लड़के ने उस बुढ़ी अम्मा को पानी पिलाया और उसकी मदद की और अपने घर ले गया वहाँ पर वहाँ पर उस पर बुढ़ी अम्मा ने विश्राम किया और खाना भी खाया और फिर थोड़ी देर रुककर उस बच्चे को अलविदा कहकर अपने रास्ते पर चली गई ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ અકોષ્ટક મેસે સહી વિકલ્પ ચુન કર સમાનાર્થી શબ્દ લીખીએ ઓરકા વાક્ય પ્રયોગ કીજે તીક્ષ્ણ તો એનું સમાનાર્થી થશે તેજ વાક્યવંશે બહુ તેજ સુઈ હૈ પ્રવાહનું થશે બહાવ વાક્ય વાક્યવંશે પાણી બહાવ બહુ જ્યાદા હૈ વેદનાનું થશે પીડા ને વાક્યવંશે કાફી પીડામાં હૈ દુહિતાનું થશે પુત્રી વાક્યવંશ વો રાજા કી દુહિતા હૈ વ્યથિતનું થશે બેચેન વાક્યવંશે તુમ બેચેન લગ રહે હો કુછ ખુવા હૈ विपन्न संकटग्रस्त वक्य बन से आसाम संकटग्रस्त स्थिति में है आतताई है है पीडित पीडित वो एक विधवा प्रश्न नंबर छह नीचे शरीर के कुछ अंगों के चित्र दिए गए हैं प्रत्येक अंग से संबंधित तीन तीन मुहावरे अर्थ सहित लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए मुहावरा तो पहले आप तारा होना अर्थ थे बहुत प्यारा वाक्य प्रयोग मेरा बेटा मेरी आंखों का तारा है कान तो कान पकड़ना अर्थ माफी मांगना वाक्य बन से उसने अपनी गलती के लिए कान पकड़े त्यार पीछे सीर खाना अँ वाक्य बन से बहुत परेशान करना एट के अर्थ थे बहुत परेशान करना वाक्य बन से वो कब से मेरा सीर खा रहा है हाथ तो हाथ ऊपर हाथ धोकर पीछे पड़ना एन अर्थ अर्थ थे

घोसले में उनके कई बच्चे रहते थे वे अपने बच्चों के साथ रहती थी एक दिन कई शिकारी वहाँ आए वे चिड़ियों को मारना चाहते थे चिड़ियों ने अपने बच्चे को बच्चों को घोसलों में सिर नीचा कर बैठने को कहा वे खुद वहाँ से उड़ गए और पत्तों में छिप कर बैठ गए शिकारी चिड़ियों को न देख वहाँ से चले गए त्यार प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित वाक्यों को सूचना के अनुसार फिर से लिखिए मीना गीत गा रही है भविष्य काल बनाए तो जवाब आवश्यक मीना गीत गाएगी अशोक अहमदाबाद गया था वर्तमान काल बनाए तो जवाब आवश्य अशोक अहमदाबाद जा रहा है घोड़ा घास खाएगा भूतकाल बनाए तो जवाब अवश्य घोड़ा घास खा रहा था સબ અપના અપના કામ કર ચૂકે વર્તમાન કાલ બનાવીએ તો જવાબ આવશે સબ અપના અપના કામ કર રહે હે તો મિત્રો અહીંયા આપણે આજે હિન્દી વિષયની જે સ્વઅધ્ય પોથી છે તેનો આ પાઠ પૂર્ણ કરીએ છીએ ફરી મળીશું આપણે હિન્દી વિષયની સ્વ અધ્યયન એક નવા પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે મિત્રો આપણી આ ચેનલ ઉપર આજે હિન્દી વિષયની સ્વઅધ્યયન પુથી છે એની સાથે સાથે ધોરણ આઠની બધા જ વિષયની જે સ્વઅધ્યન પુથીઓ છે તેમના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ મૂકાઈ ચૂક્યા છે તો જરૂરથી આ વીડિયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરી લેજો તમારી પરીક્ષા માટે તમને ખૂબ જ ઉપયોગી સાબિત થશે વિડીયો પસંદ આવ્યો હોય તો લાઇક કરવાનું અને તમારા મિત્રો સાથે શેર કરવાનું ભૂલશો નહીં